अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ये देखिए गाइस, मिट्ठू अपना पसंदीदा खाना कितने शौक़ से एंजॉय कर रहा है। ये सॉफ्ट फूड खिलाता है। ये मिट्ठू का फेवरेट है और इसमें होता है लाल लोबिया होता है, सफ़ेद लोबिया होता है, गेहूँ होती है और काले चने होते हैं। ये मिट्ठू बहुत शौक़ से खाता है। इसके अलावा आजकल सीज़न है, ऑरेंजेस का सीज़न है, तो ये ऑरेंज आजकल बहुत शौक़ से खा रहा है। सारे फ्रूट्स जो भी होते हैं बहुत शौक़ से खाता है। मूंगफली वगैरह ये इतनी शौक़ से नहीं खाता, लेकिन ये है कि ये फ्रूट्स और है ना, सॉफ्ट फूड्स और सनसीड होते हैं, जैसे कि सूरजमुखी के बीज हैं, ये बहुत शौक़ से खाता है।